नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे एलाइड ब्लेंडर्स एंड डिस्टिलर्स लिमिटेड के आईपीओ के बारे में। इस आईपीओ की डेट है 25 जून से लेकर 27 जून 2024 तक। इसका प्राइस बैंड है 267 रुपए से लेकर 281 रुपए तक और लॉट साइज है 53 शेयर्स का। एलाइड ब्लेंडर्स एंड डिस्टिलर्स लिमिटेड के आईपीओ का साइज है 1500 करोड़ रुपए, जिसमें 1000 करोड़ रुपए का फ्रेश इश्यू और 500 करोड़ रुपए का ऑफर फॉर सेल शामिल है। मैं इस आईपीओ के बारे में अपनी राय दूंगा कुछ दिनों में, तो अंत में चैनल को सब्सक्राइब करके बने रहिए ताकि आप मेरी राय के बारे में जान सकें।